Hi friends, in this video I'll teach you FA Unit 1 4th chapter Inventory Valuation. This lesson is very important, interesting and easy if you understand. In this lesson, two important things we are going to learn: FIFO, first in first out method, and WACM, weighted average cost method. We will directly move to the illustration part and will also see some formulas which are going to help us for solving the questions. If you want, just take a screenshot. Okay friends, let's start. In this video we are going to solve illustration 3. In that question we have to do two methods, FIFO and weightage. This is the FIFO format: date, particulars, receipt, purchase. What we are going to purchase, we are going to write in this column: unit price and amount, same as in issue, sale, unit price amount, and also in balance, unit price amount. I have shown you the question, and in this they have given the opening stock, the stock on hand on 1st January 2014. There are three types of starting years: 1st January, 1st April and 1st July. So they have given here 1st January. We are going to start with that. So 1st Jan. Okay friends, so 1st Jan, the accounting year, three types I told you: 1st Jan, 1st April and 1st July. So in 1st Jan, we have the opening stock. We'll write here opening stock. The unit price we are going to directly write in the balance column. So what is the unit? 50. The price 25. If we'll multiply 50 by 25, it's going to 1250. And now, after that, they have given the 4th Jan. On 4th Jan, they have an purchase of 40 units at 30. Means each unit have 30 rupees as a price. So we are going to multiply this. It's 1200, and this part we are going to directly write with balance, but the same amount, the opening stock price, we have to write here first. In every question we have to do so. 50 and then 40. It's the first in first out method. In this, the thing will first come. This is the opening stock of last year, will first go. When the sale part will come, when they have an sale, that time this stock you are going to sell it first. Now, see. Now they have an on 17 Jan. Also purchase. Okay, purchase of 60 unit. At the rate 28, if we are going to multiply it, we'll get 1680. This directly we are going to write, but first we have to write this both amount here: 50, 40, 25, 30, 1250 and 1200. You can see it's the same I have written than 60, 28, 6, 1, 1680. So friends, just remember that we have to write this. The first we have the unit we have purchased or we have sold, we have to write it, and then the current one. So after that we have 20 Jan. On 20 Jan they had a sale of
sale will be come in issue column, sale column here of 50 unit. Means they are going to just give you the unit part, the weight you don't have to see in the FIFO method. In FIFO they have given the column, in that question part they have also given the weight. You don't have to take that, just they have given 50 units. The first thing, first you have purchased the opening stock part which you had in last year. So 50 will directly come to your 25, same and 1250. So it's on sale, so it's gone. So what's the balance? Now we are not going to write this 50, 25. We are directly going to write 40, 30, 1200, 60, 28, 1680. Now if you want, you also can rewind this part. Just take day ahead and sale first in first out. We have first in of 50 units at 25 price. The total amount is 1250. This is the first in, so it also will go first out. 50, 25, 1250. हम लोगों ने ये बेच दिया. अब तो बेचने के बाद अपने पास क्या बचा? 40, 60. हमारे पास अब दो टाइप के यूनिट बचे हैं, 40 के 60 के. 40 at 30 rupees, 60 at 28 rupees. ओके, सो विल गो फर्दर. आफ्टर 20 वी हैड 22 जन. ऑन 22 जन दे हैड एन purchase of 80 units at 29. If you not understand, just calculate it here. 29 into 80 will get 2320. This part we are going to write it here, but first we have to write this one. 40, 60. 40, 30, 1200. 60, 28, 1680. After that, now 81, 80, 29, 2320. You got it till here? If you didn't, so just rewind it. You can understand better. Okay, now we'll go further. After 22 Jan, 25th Jan. On 25th, they had an sale of 40. How much sale they had? 80. They had given in question 80 units. So there is 80 units here, but we are not going to give them this one. हम लोग उनको ये नहीं देंगे, क्योंकि अभी हमारे पास 40 वाला भी है, 60 वाला भी है. तो पहले ये 80 है ना अपना, तो पहले इधर 40 वाला लिख दो. 40, 30, 1200. अभी हमारा कितना और 40 यूनिट्स बाकी है, तो ये 40 इधर लिख दिया. बट ये किसमें का, ये वाला 40 किसमें का है? ये 40 अपना 60 वाले में का है, 60 का 40 है. तो ये 40 at 28 rupees. और अगर हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे, सो इट विल बी 28 into 40. इट विल बी 1120. गॉट इट? अब हम लोगों ने इतना बेच दिया है, 40 बेच दिए. 60 minus 40, इट विल बी 20. सेम रेट 28. सो आई एम गोइंग टू मल्टीप्लाई इट हियर. 28 into 20, इट विल बी 560. आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू राइट 80, 29, 2320. I hope we have understand this. After that, after 28 Jan, sale of how much unit? Only 20 units. So we are going to write it here. We have 20 units. So 20. Okay. For a better understanding,
this part is of this and the next 40 is from 60 units. And now here 20. Okay, 20, 28, 5, 60. Now it's gone. हम इसको नहीं लिखेंगे, हम ये लिखेंगे अभी. हमारे पास अब बैलेंस कितने का है? 80 यूनिट्स का है. 80 यूनिट पर यूनिट प्राइस 29, टोटल 2320. आफ्टर दिस 28 जैन के बाद क्या है? 30 जैन. 30 जैन को क्या है? परचेस है. परचेज ऑफ हाउ मेनी यूनिट? 100 यूनिट्स. 100 यूनिट्स हम लोग ने खरीदा है तो सिंपल 2600. अभी 100 यूनिट्स हम इधर लिखेंगे पर उससे पहले 80 वाला लिखना है. सो 80 29 2320 देन 100 26 2600. इतना हो गया. अब 30 जैन के बाद 31 जैन को भी वो लोग ने सेल किया है. सेल ऑफ हाउ मेनी यूनिट? 90 यूनिट्स का सेल किया है. तो हम डायरेक्टली 90 यूनिट्स नहीं लिखेंगे, हम पहले लिखेंगे, पहले 80 यूनिट्स बेचेंगे. 80 29 2320 ये स्टॉक हमारा खत्म हो गया, हमने इधर बेच दिया. हम लोग को और 10 यूनिट्स बेचने, मोर 10 यूनिट्स. सो ये 10 यूनिट्स ये पार्ट में से आएंगे. अब इसको मैं इधर थोड़ा नीचे आयो कर देती हूँ. ये 100 में से 10 का पार्ट आया, मीन्स अभी ये 80 प्लस 10 इट्स गोइंग टू 90. एग्जाम में ये नहीं कि हम लोगों ने इसको प्लस कर दिया, साथ में लिख दिया, या इधर भी प्लस करके साथ में लिख दिया. वो प्लस वाला पार्ट भी है बट वो दूसरे मेथड में, वेटेज वाले मेथड में. इसमें आपको प्लस नहीं करना है, इसमें डायरेक्ट यू गोइंग टू राइट ऐसे ही. पहले जो आया उसी को पहले बेचना है. जैसे इधर पहले 40 वो लोग ने 80 यूनिट्स भले ही बोले, 80 हमारे पास इधर है, बट हम लोग पहले 40 का बेचेंगे, पहले 40 बेचेंगे, उसके बाद वापस 40 बेचो, बट अलग यूनिट में से, अलग स्टॉक में से, सेम स्टॉक का नहीं है वो. ओके, अभी ये जो 100 है, 100 में से हम लोग 10 ले रहे. हम लोग को 90 यूनिट्स देने थे, 80 हम लोग ने पहले दे दिए. अब बचे हुए 10 हम लोग इधर से लेंगे 26 रुपीज का, तो इट विल बी 260. इधर हमारे पास क्या बचा? 100 माइनस 10 इट विल बी 90, 26 रुपीज. सो लेट्स कैलकुलेट इट हियर. 26 इंटू 90, ओके, इट्स 2340. जस्ट फ्रेंड इतना याद रखना, ये नहीं कि 80 बोला है या 90 बोला है. जितना भी यूनिट सेल करने के टाइम पे जितना भी यूनिट आता है ना, भले ही अपने पास जितना जितना क्वेश्चन में है, हमारे पास 80 यूनिट्स है, उन्होंने 80 यूनिट सेल करने को बोले हैं, अपने पास है, बट उसको पहले नहीं बेचना है जो पहले आया है. ये पहले रो में पहले ये खड़ा है, सो ये पहले जाएगा. तो ये पहले 40 इधर गया, अभी हमारे पास और 40 बाकी था, तो हम लोग ने इधर से लिया. मैं रिपीट इसलिए कर रही हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आए कौन सा कहाँ से आया, बिकॉज ये फर्स्ट सम है. आपको जितना अच्छे से समझ में आएगा उतने अच्छे से आप सेकेंड सम, नेक्स्ट सम कर पाओगे. लास्ट में जस्ट एक नोट लिख देने का है कि क्लोजिंग स्टॉक, हमारा जो क्लोजिंग स्टॉक है क्या है? क्लोजिंग स्टॉक एज ऑन 31st जैन 2014, ओके, 2014 कितना है? इस हमारे पास कितना अभी? 90 यूनिट्स एट द रेट प्राइस क्या है? 26 इक्वल्स टू टोटल अमाउंट अपने पास कितना है? 2340. सो हम लोगों ने लास्ट में क्लोजिंग स्टॉक लिखा था, बट क्लोजिंग स्टॉक 31st जैन क्यों लिखा? बिकॉज लास्ट हमारा एंट्री 31st जैन का है, इसलिए हम 31st जैन को ही बंद कर रहे हैं क्लोजिंग स्टॉक. ये नहीं खुद से कुछ भी उठा के लिख लिया. ओके, तो 31st जैन
2014 को हमारे क्लोजिंग स्टॉक है, बट कितने यूनिट्स का? 90 यूनिट्स का, जो लास्ट में हमारे पास जो बैलेंस बचा है ना। और आप देख सकते हो, मैंने इधर हाईलाइट कर दिया है जो चीज रिपीट हो रही है। जैसे 50 रिपीट हुआ, फिर 50 के बाद 50 वाला यूनिट रिपीट हुआ, 50 के बाद इधर वापस हुआ, फिर ये 40 वाला यूनिट भी इधर रिपीट हुआ। जो रिपीट है वो मैंने लिखा है इधर, ये वापस रिपीट हुआ इधर। मीन्स ये तो हमें बेच दिया, 50 वाला बेच दिया, जो ये 40 वाला और 60 वाला स्टॉक है अपना, वो मैंने इधर लिख दिया, हाईलाइट कर दिया आपके लिए कि आपको समझ में आएगा कि ये सब रिपीट हुआ है। ये देखो इधर ये वापस रिपीट हुआ है, बिकॉज इधर परचेस हुआ था तो हम ये परचेस हुआ इधर है। ये रिपीटर्स है जो ऊपर से एक के ऊपर से एक आ रहे, नीचे आ रहे जा रहे। सो 40 के बाद मीन्स 40 एंड 60 इधर से आया, फिर 60 में जब हमने 40 माइनस किया उसके बाद ये 20 आया है, और ये 80 वापस रिपीट हुआ है, फिर उसके बाद ये 80 रिपीट हुआ है क्योंकि 20 हमने इधर बेच दिया, गया हमारे पास से। फिर ये 80 रिपीट हुआ वापस, सेम इधर रिपीट हुआ, और उसके बाद ये 80 वाला स्टॉक भी हमने बेच दिया, और 100 में से 10 स्टॉक मीन्स 10 यूनिट बेच दिए। तो फिर अभी हमारे पास लास्ट में, लास्ट का बैलेंस हमारा सिर्फ 90 यूनिट्स का है, 90 यूनिट 26 रुपीज में, एक यूनिट 26 रुपीज में। सो 90 का कितना होगा? 2340। सो आप देख सकते हो अभी ये फीफो वाला पार्ट खत्म हो गया है, अब हम वेटेज पे चलेंगे। ओके, फीफो वाला पार्ट खत्म हो गया है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लो या अच्छे से देख लो कैसे करने का है। सो लेट्स मूव टू नाउ वेटेज पार्ट।